वैद्य जी करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। आप सदा निरोगी रहें, यही हमारी व हमारी चैनल की कोशिश है। देखिए, आपके सवाल होते हैं और जब कई तरफ से एक ही सवाल आ जाता है उसका हम वीडियो बनाते हैं। कई बार एक ही दिन में एक ही चीज़ के लिए कई तरफ से सवाल आ जाते हैं। इसी प्रकार हमारे पास जो सवाल आया है वो खांसी, सूखी खांसी, कफयुक्त खांसी के लिए आया है। किसी को खांसी है, किसी को कफयुक्त खांसी है। कफ बना हुआ है, खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो उसके लिए क्या किया जाए। दवाइयाँ ले चुके हैं, काम नहीं कर रही हैं। देखिए, दवाई तो ले लीजिए, कोई हर्ज नहीं है। इसके साथ साथ क्या करना है, जो बुजुर्ग भी करते थे, पहले टाइम में भी इसका प्रयोग बहुत होता था जब डॉक्टर वैद्य नहीं थे, कम होते थे। हल्दी आम घरों में मिलती है, साबुत हल्दी ले लीजिए। उस साबुत हल्दी को तोड़ लीजिए, छोटा छोटा गेहूं के बराबर कर दीजिए, बारीक मत पीसिए। तवे के ऊपर डाल के गरम कीजिए, उसको भून लीजिए। भून के उसका अच्छी तरह से चूरन बना लीजिए। अभी थोड़ा सा चूरन शहद या घी के साथ उसको चाटिए, सुबह शाम दोनों टाइम। 2-3 दिन में ही ऐसा करने से जो महीनों से खांसी ठीक नहीं हो रही वो ठीक हो जाती है। इससे कफ कम होता है और खांसी ठीक हो जाती है। तो क्या करेंगे आप, मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को लाइक शेयर व सब्सक्राइब जरूर करेंगे। हो सकता है कोई बहुत ही ज़रूरतमंद हो जिसको इसकी ज़रूरत हो, काफ़ी टाइम से खांसी से परेशान हो, उसका फ़ायदा हो जाए। धन्यवाद आज का वीडियो देखने।